أبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصينا بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ولي أبويه اور مرنے والے کے ماں باپ کے لیے لكل واحد ہر ایک کے لیے منہما ان دونوں میں سے السدس چھٹا حصہ ہے مما اس مال میں سے ترکا جو مرنے والے نے چھوڑا ہے ان کان لہ ولد اگر ہے اس مرنے والے کی اولاد فإن لم یکن لہ ولد بس اگر نہ ہو اس مرنے والے کی اولاد وورثہ ابواہ اور وارث بنے اس کے ماں باپ فلأمه الثلث بس اس کی ماں کے لیے ایک تہائی ہے فإن کان لہ اخوا بس اگر ہوں اس کے بھائی فلأمه السدس بس اس کی ماں کے لیے چھٹا حصہ ہے من بعد وصیت یوصی بہا بعد اس وصیت کے جو اس نے وصیت کی ہے اس مال کے بارے میں او دین اور قرضے کے بعد آباؤکم تمہارے باپ و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے لا تدرونا تم نہیں جانتے ایہم اقرب لکم نفعا ان میں سے کون زیادہ قریب ہے تمہارے لیے نفع پہنچانے کے اعتبار سے فریضۃ من اللہ یہ حصہ اللہ کی طرف سے مقرر ہے ان اللہ کان علیما حکیما بے شک اللہ ہے جاننے والا حکمت والا ولکم نصف ما ترک ازواجکم اور تمہارے لیے آدھا حصہ ہے اس مال میں سے جو چھوڑا تمہاری بیویوں نے ان لم یکن لہن ولد اگر نہیں ہے ان کی کوئی اولاد فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ پس اگر ہو ان بیویوں کی اولاد فَلَكُمُ الرُّبُعُ پس تمہارے لیے چوتھائی ہے مِمَّا تَرَكْنَا اس مال میں سے جو ان عورتوں نے چھوڑا مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ وصیت کے بعد بس یوصِينَ بِهَا جو انہوں نے وصیت کی ہے اس مال کے بارے میں او دین یا قرضہ ادا کرنے کے بعد وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ اور ان عورتوں کے لیے چوتھائی ہے اس مال میں سے تَرَكْتُمْ جو تم نے چھوڑا اِن لَمْ يَكُنْ لَكُمْ وَلَدْ اگر نہیں ہے تمہاری کوئی اولاد فَإِنْ كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ پس اگر ہے تمہاری اولاد فَلَهُنَّ الثُّمُنُ پس ان بیویوں کے لیے آٹھواں حصہ ہے مِمَّا تَرَكْتُمْ اس مال میں سے جو تم نے چھوڑا ہے مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ بعد اس وصیت کے تُوصُونَ بِهَا جو تم نے وصیت کی ہے اس مال کے بارے میں او دین یا قرضہ ادا کرنے کے بعد آج کی اس ان پوری آیات میں وراثت کے متعلق ہی مسائل اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں ہم نے اس سے پہلے درس میں بھی پڑھا ہے وراثت کے بارے میں مرد اور عورت کا حصے کا ذکر تھا اللہ نے فرمایا تھا کہ مرد کو اکیلا ڈبل حصہ ملے گا اور عورت کو اکیلا حصہ ملے گا یعنی ایک مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ ملنا ہے
और ये भी हमने परसों के दर्स में पढ़ा कि अगर मैयत ने सिर्फ एक लड़की छोड़ी है तो कुल माल के निस्फ माल की वो वारिस हो जाएगी, और अगर दो या दो से ज़्यादा हों तो उन्हें कुल विरासत में से दो तिहाई मिलता है। तो ये जो परसों हमने पढ़ा था वो विरासत की तकसीम नसब के एतबार से पढ़ी थी। मैंने अर्ज़ किया था कि विरासत जो है उसके असबाब तीन तरह से होते हैं, एक तो नसब की वजह से इंसान वारिस बनता है, और दूसरा निकाह की वजह से बनता है, और तीसरा मैंने बताया था विलाय मुवालात दोस्ती की वजह से बनता है। तो पहला सबब हमने परसों पढ़ा और आज भी उसी पहले सबब के बारे में अल्लाह फरमा रहे हैं। पहले जो हमने सबब पढ़ा था वो नसब के एतबार से था, और उसमें कौन थे, किसका जिक्र था, औलाद का जिक्र था कि अगर तुम्हारी औलाद फौत हो जाए तो फिर तुम्हें क्या मिलना है, और औलाद के हिस्से का बयान था। आज जो अल्लाह ताला उसी सबब के बारे में बयान कर रहे हैं कि नसब की वजह से विरासत मिलेगी, तो वालिदैन का हिस्सा बयान किया जा रहा है कि वालिदैन को कितना मिलेगा। और उसके बाद जो है फिर आज ही की आयात जो हमने पढ़ी है उसमें अल्लाह ताला ने निकाह के सबब के अतबार से जो वारिस बनेंगे उनका भी जिक्र किया है। तो पहले क्या फरमाया, वली अबवैही लिकुल्लि वाहिदिन मिनहुम अस्सुदुस, यानी माँ बाप में से हर एक के लिए छठा हिस्सा है, मिम्मा तरका उस माल में से जो मरने वाले ने छोड़ा, कब इनकान लहू वलद, अगर मरने वाले की औलाद भी मौजूद है। अब औलाद में खाल लड़के हों या लड़कियाँ हों, एक हों या ज़्यादा हों, इन दोनों सूरतों में अगर वालिदैन जिंदा हैं और मरने वाले की औलाद भी है तो उसके बाप को छठा हिस्सा मिलेगा, बाप को छठा हिस्सा मिलेगा और माँ को भी छठा हिस्सा मिलेगा, क्योंकि लिए अब वे माँ बाप दोनों के लिए कुरान ने ज़िक्र इस्तेमाल किए हैं कि बाप को भी छठा हिस्सा मिलेगा उसके माल में से मरने वाले के, और माँ को भी छठा हिस्सा मिलेगा। और इसके खिलाफ दूसरी सूरत क्या है, अगर मरने वाले की औलाद नहीं है, माँ बाप हैं औलाद नहीं है, फिर कितना मिलेगा, कुरान उसको बयान कर रहा है, फ़इल्लम यकुल लहू वलद, बस अगर ना हो उस मरने वाले की औलाद, वरिसहू अबवाहू, और उसके वारिस बन जाएं उसके वालिदैन उसके माँ बाप, फली उम्मी ही सुलुस, तो माँ को तीसरा हिस्सा मिलेगा, औलाद नहीं है ना, अब औलाद की गैर मौजूदगी में माँ का हिस्सा बढ़ गया है, पहले छठा हिस्सा था अब उसको दुगना कर दिया, तब तीसरा तिहाई हिस्सा मिलेगा, और जो बाप होगा उसको दो तिहाई मिलेगा, क्योंकि हमने परसों पढ़ लिया है कि मर्द को डबल हिस्सा मिलना है, तो माँ को एक तिहाई मिलेगा तो बाप को दो तिहाई मिलेगा, दुगना हो जाएगा, और दो औरतों के बराबर एक मर्द को हिस्सा मिलेगा। फली उम्मी ही सुलुस, तो उसकी माँ के लिए एक तिहाई होगा, तो जब माँ के लिए तिहाई है तो बाप के लिए डबल हो जाएगा, दो तिहाई हिस्सा मरने वाले के बाप को मिलेगा। तो वही कानून है कि एक मर्द को दो औरतों के बराबर हिस्सा मिलना है। जब माँ को एक तिहाई मिला तो जाहिर है बाप मर्द है तो उसको दो तिहाई हिस्सा उसका मुकर्रर हो जाएगा। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने फरमाया मिम्मा तरक, उस माल में से मिलेगा जो उसने छोड़ा। मालूम होता है कि मरने वाला जो भी माल छोड़ जाए, वो नकदी हो, वो सोना हो, वो चांदी हो, वो रुपया पैसा हो, वो ज़मीन हो, वो मकान हो, वो फैक्ट्री के औजार हो, कुछ भी हो, सब माल में से जो छोड़ के जा रहा है, मनकूला है या गैर मनकूला, हर चीज़ में वरसा के हिस्से होंगे और उतने हिस्से होंगे जो कुरान ने बयान कर दिए हैं। अब तीसरी सूरत का जिक्र अल्लाह फरमा रहे हैं, फ़इन काना लहू इख्वतुन फली उम्मी सुदुस। तीसरी सूरत क्या है, मरने वाले की औलाद तो नहीं है लेकिन उसके भाई ज़िंदा हैं, मरने वाले की औलाद नहीं है भाई ज़िंदा हैं। अब भाई भी तीन किस्म के होते हैं, एक होते हैं हकीकी भाई, हकीकी भाई वो होते हैं जिनके माँ बाप एक हों, जिनको हम सगे भाई कहते हैं, और दूसरे होते हैं अल्लाती भाई, के बाप तो एक है दोनों का लेकिन माँ अलग अलग है, और तीसरे भाई होते हैं अखियाफी भाई, कि जो माँ तो जिनकी एक होती है लेकिन बाप अलग होते हैं। तीनों सूरतों में चाहे हकीकी भाई हों, चाहे अल्लाती भाई हों, चाहे अखियाफी भाई हों, माँ बाप दोनों के एक हों या सिर्फ बाप दोनों का एक है या सिर्फ माँ दोनों की एक है, इन तीनों सूरतों में माँ को क्या मिलेगा, कुरान कहता है फली उम्मी सुदुस, इस मरने वाले की माँ का छठा हिस्सा रह जाएगा।
तो भाइयों ने गोया माँ को तीसरे हिस्से से निकाल कर छठे हिस्से में दाखिल कर दिया। ये भाइयों की मौजूदगी की वजह से अब माँ का हिस्सा कम हो गया। लेकिन यहाँ ये मसला भी समझना चाहिए कि इस तरह माँ के हिस्से से जो छठा हिस्सा बच गया वो उन भाइयों को नहीं मिलेगा, वो उसके बाप को ही मिलेगा। जिनकी वजह से माँ का हिस्सा कम हुआ है उनको तो नहीं मिलेगा, अलबत्ता छठा हिस्सा भी बाप ही को मिलेगा। क्यों? इसलिए कि बाप जो है वो भाइयों की नस्बत ज़्यादा करीब है, और शरीयत का ये कानून है और विरासत का ये बुनियादी उसूल है कि करीबी रिश्तेदार की मौजूदगी में दूर वाले रिश्तेदार महरूम हो जाते हैं। तो बाप जाहिर है बाप की नस्बत ज़्यादा करीब है, भाइयों की नस्बत ज़्यादा करीब है, इसलिए माँ को देने के बाद जो बचेगा वो बाप ले जाएगा, क्योंकि बाप भाइयों की नस्बत ज़्यादा करीब है। और यही जमहूर उलमा का इसी पर फतवा है। फुकहा और अइम्मा दीन, अइम्मा अरबा मुज्तहिदीन सब ने यही बात, यही मसला बयान किया है। लेकिन क़ुरान ये कह रहा है कि ये विरासत तुम उस वक़्त तकसीम करोगे जब तुम उसकी वसीयत को नाफिज कर चुको। मिन बादी वसीयती युसी बिहा औ दैन, ये विरासत तकसीम कब होगी? वसीयत को नाफिज करने के बाद, जो मरने वाले ने वसीयत की है ना, पहले उसकी वसीयत को पूरा करो। और मैंने बताया था वसीयत जो है वो तिहाई माल में कर सकता है, ऐसे वसीयत नहीं कर सकता कि मेरे मरने के बाद सारा माल फलां मस्जिद को दे देना, या मेरे मरने के बाद फलां माल जो है फलां यतीम को दे देना, या फलां बेवा को दे देना, या फलां मदरसे में दे देना, नहीं। वो जैसी भी वसीयत कर जाए तिहाई माल में वसीयत नाफिज होगी। तो इसलिए मरने वाले को खुद ख्याल करना चाहिए कि वो वसीयत तीसरे हिस्से में करे, बाकी तमाम माल की वसीयत ना करे। और औदैन, यह इसी तरीके से विरासत कब तकसीम होगी? जब मरने वाले पर कर्जा है, पहले वो कर्जा अदा करो, उसके बाद जो है विरासत तकसीम करो। आज हमने आयात पढ़ी, इसमें अल्लाह ताला ने बार बार इस चीज़ का जिक्र किया, मिम्बादी वसीयत इन यूसी बिहाव दें, मिम्बादी वसीयत इन तूसू न बिहाव दें, कि पहले वसीयत और कर्जा अदा करो उसके बाद विरासत तकसीम करो। लेकिन कुरान ने वसीयत को पहले जिक्र किया और कर्जे को बाद में जिक्र किया, हालांकि कर्जे का अदा करना ज़्यादा ज़रूरी है और शरीयत का मसला भी यही है। अगर मरने वाला वसीयत कर गया और लेकिन उस पर कर्जा भी है तो पहले उसका कर्जा अदा किया जाए। कर्जा अदा करने के बाद अगर माल बचेगा तो फिर तिहाई माल में उसकी वसीयत को पूरा करेंगे, और फिर जो बचेगा वो वारसों में तकसीम होगा। कुरान ने वसीयत का जिक्र क्यों पहले किया, जबकि कर्जा जो है ये तो हुकूकुल इबाद में से, और हुकूकुल्लाह की नस्बत शरीयत मुतहराई का हुक्म यह है कि हुकूकुल इबाद का ख्याल करो, पहले हुकूकुल इबाद हैं फिर हुकूकुल्लाह है, तो कर्जा तो हुकूकुल इबाद में आता है। और यहाँ अल्लाह ताला ने पहले वसीयत का जिक्र किया, वसीयत तो हुकूकुल्लाह में से है, इसलिए वसीयत का जिक्र पहले किया कि कर्जा तो तुम्हारे जिम्मे है ही, वो तो हुकूकुल इबाद है, उसके बगैर तो तुम्हारी जान छूट नहीं सकती, लिहाजा वो तो तुमने अदा ही करना है। लेकिन ये वारसों ख्याल करना, कर्जा अदा करने के बाद ऐसा ना हो जो मरने वाले ने वसीयत की उसको तुम भूल जाओ और समझो ये तो अल्लाह का हक है, इसको दबा लो। इसलिए अल्लाह ने फरमाया, नहीं, मेरा हक भी तुमने ख्याल करना है, उसको भी अदा करना है। कर्जा अदा करने के बाद सबसे पहले मेरा हक अदा करो, जो मरने वाले ने वसीयत की है उसकी वसीयत को पूरा करो ए वारसों, उसके बाद तुमने माल विरासत तकसीम करना है। ऐसा नहीं करना कि वसीयत पूरा ना करो विरासत शुरू कर दो तकसीम करनी, ऐसा नहीं करना। इसलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह उन्होंने भी फरमाया था, लोगों गलत फहमी में मुबतला ना रहना, मरने वाले के कर्ज की अदायगी वसीयत से पहले तुमने करनी है, पहले कर्ज अदा करो उसके बाद वसीयत अदा करो और उसके बाद विरासत तकसीम करो, इसलिए कि कर्ज जो है ये बंदों का हक है और दुनिया में उसके मुतालबा करने वाले मौजूद हैं, और वसीयत क्योंकि अल्लाह का हक है तो इसका मुतालबा करने वाले दुनिया में नहीं होते, इसलिए अल्लाह ने वसीयत को पहले बयान किया है, बाद में कर्जे का जिक्र किया है कि कर्जा तो लेने वाले आ जाएंगे, लेकिन जो मरने वाला अल्लाह के हक के बारे में वसीयत करके गया कि मेरा इतना माल फलां गरीब मिस्कीन यतीम को दे देना, तुम उसको ना भूल जाना। इसलिए अल्लाह ताला ने वसीयत का जिक्र पहले किया और कर्जे का जिक्र बाद में किया। लिहाजा वारसों को चाहिए कि मरने वाले की इन दो चीज़ों का पहले ख्याल करें, उसकी वसीयत को भी पूरा करें और उसके कर्जे को भी अदा करें। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस मुबारक में आपने इरशाद फरमाया, ए लोगो, अल्लाह ने तुम पर मेहरबानी फरमाई, क्या मेहरबानी फरमाई? कि तुम्हें एक तिहाई माल में सदक़े की इजाज़त दे दी, मरने वाले को एक तिहाई माल में सदक़े की इजाज़त दे दी। वसीयत जो होता है एक किस्म का सदक़ा इंसान करता है ना, कि मेरे माल में से इतना फलां गरीब को दे देना, फलां बेवा को दे देना, फलां मिस्कीन को दे देना, फलां यतीम को दे देना, ये सदक़ा नफली होता है।
तो ये हर जगह दिया जा सकता है। तो अब इसमें मरने वाले की बेहतरी क्या है कि जब वसीयत तुम अदा करोगे तो मरने वाले की कब्र ठंडी हो जाएगी। ज़ाहिर है वो अल्लाह के लिए सदका करके गया है तो अल्लाह ताला उसके बदले में उसको क़यामत के दिन आखिरत में जजा और बदला देंगे। और वैसे भी हदीस पाक में आता है कि सदका जो है ये अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर देता है, ये जहन्नम की आग को बुझा देता है। सदके की वजह से लोगों को अल्लाह के अर्श का साया मिलेगा। तो इसलिए शरीयत ने कहा है कि मरने वाले की वसीयत का ख्याल करना है। उसकी बेहतरी इसी में है कि उसने कोई जो माल आपको कार खैर में वक्फ करने के लिए वसीयत की है तुम उसको पूरा कर दो ताकि उसकी आखिरत अच्छी हो जाए। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले वसीयत को बयान किया, बाद में कर्ज़े को बयान किया कि कर्ज़ा तो तुमने हर हाल में अदा ही करना है। ऐसा ना हो कर्ज़ा अदा करने के बाद तुम अपना विरासत के हिस्से बटोरने के लिए वसीयत को भूल जाओ। नहीं, वसीयत को पहले पूरा करो फिर विरासत का माल तकसीम करो। और दूसरी बात ये भी समझ लेनी चाहिए कि जो वारिस होता है इसके हक में मरने वाला वसीयत नहीं कर सकता। मसलन बेटा वारिस बनना है, अब ये बेटे के लिए वसीयत कर रहा है कि मेरे माल में से इसको तिहाई माल दे देना, या इसके मरने के बाद इसकी माँ ने या इसके बाप ने वारिस बनना है, अब ये वसीयत कर रहा है मेरे मरने के बाद तिहाई माल मेरे बाप को दे देना या मेरी माँ को दे देना। नहीं, वारसों का वसीयत में कोई हिस्सा नहीं होता। इसलिए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया ला वसीयत अली वारिसिन, वारिस के लिए कोई वसीयत नहीं होती। लिहाजा अगर मरने वाला वसीयत कर भी जाएगा तो इसकी वसीयत का कोई एतबार नहीं होगा और न वरसा इसकी वसीयत को पूरा करेंगे, क्योंकि वारिस जो है उसका वसीयत में कोई हिस्सा नहीं है। उसको जब अल्लाह ताला ने उसका हिस्सा मुकर्रर कर दिया है और अल्लाह ताला खुद उसको हिस्सा दे रहे हैं तो फिर ये मरने वाला क्यों उसको इसके लिए वसीयत कर रहा है। तो इसलिए मरने वाले की वसीयत जो है वारिस के बारे में नहीं होगी। हाँ, अगर उसका वो वारिस नहीं है, जैसे बेटे भी हैं और पोते भी हैं, अब जाहिर है बेटों के होते हुए विरासत पोतों को तो नहीं मिलेगी। अब अगर ये मरने वाला यतीम पोते के हक में कोई वसीयत कर जाता है तो ये वसीयत नाफिज होगी, उसको पूरा करेंगे, क्योंकि यतीम पोता जो है बेटों के होते हुए वारिस नहीं बन सकता। जब वो वारिस नहीं बन सकता लिहाजा तुम उसके हक में वसीयत कर सकते हो। ये इस तरह कोई बेवा बहन है तो उसके बारे में तुम वसीयत करके जा रहे हो तो इस वसीयत को भी पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि बेटी के होते हुए बहन को तो नहीं मिलेगा, बेटी ज़्यादा करीब है तो इसलिए बहन तो वैसे ही महरूम होगी विरासत से। ये किसी का कोई गरीब भाई है, अब उसके बारे में ये वसीयत करके जा रहा है तो उसकी वसीयत को पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि भाई जो है बेटों के होते हुए माँ बाप के होते हुए भाई वारिस नहीं बन सकता। क्योंकि उसूल मैंने बता दिया कि करीबी रिश्तेदार के होते हुए दूर वाले महरूम होते हैं। अल्लाह ताला ने अब ये मुख्तलिफ हिस्से बयान करने के बाद हिकमत भी बताई है, क्योंकि इंसान जो है वह अपनी नाकिस अकल की बिना पर यह कर सकता है कि फ़लाँ हिस्सा कह दे कि इसको कम मिला है, फ़लाँ के बारे में कह दे इसको ज़्यादा हिस्सा मिल रहा है। तो अल्लाह फरमा रहे हैं देखो बात यह है कि ये हिस्से हमने मुकर्रर किए हैं, तो ये फरीज़तम मिनल्लाह, पहले भी हमने पढ़ा और आज की आयत में भी आ रहा है फरीज़तम मिनल्लाह। अल्लाह फरमाते हैं ये हिस्से जो हमने वारसों के बयान किए हैं ये किसी मौलवी मुफ्ती ने नहीं मुकर्रर किए हैं, ये अल्लाह ने मुकर्रर किए हैं। लिहाजा ख्याल करना, वारसों का हक पूरा पूरा अदा करना, उनके हिस्सों में डंडी ना मारना। तो उसकी हिकमत अल्लाह फरमा रहे हैं कि देखो तुम्हारी औलाद भी है, तुम्हारे माँ बाप भी हैं। अब कहीं अल्लाह ताला औलाद को ज़्यादा दे रहे हैं कि माँ बाप को ज़्यादा मिल रहा है, तो अल्लाह फरमा रहे हैं हम जानते हैं कि तुम्हारे माँ बाप में और तुम्हारी औलाद में तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा नफा मंद कौन हो सकता है, ये हम जानते हैं तुम नहीं जानते। इसलिए फरमाया आबाउकुम व अबनाउकुम, तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारे बेटे, ला तदरूना अय्युहुम, तुम नहीं जानते अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़ा, कि उन माँ बाप में से और उन बेटों में से कौन ज़्यादा करीब है तुम्हें नफ़ा पहुँचाने के अतबार से। तुम्हारे लिए वालिदैन नफ़ा बख्शें ज़्यादा या तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए ज़्यादा नफ़ा मंद है, ये इल्म तो अल्लाह के पास है, ये तुम नहीं जानते कि कौन तुम्हारे लिए ज़्यादा सूदमंद है और कौन नहीं है। तो लिहाजा तुम अपनी समझ के मुताबिक तो यही समझ रहे हो कि फ़लाँ रिश्तेदार मेरी खिदमत करेगा लिहाजा उसको हिस्से ज़्यादा दे दो, और फ़लाँ नहीं करेगा लिहाजा उसका हिस्सा कम कर दो। लेकिन अल्लाह जानते हैं कि कौन तुम्हारा ज़्यादा खिदमत गुजार बनेगा और कौन नहीं बनेगा। तो इसलिए अल्लाह फरमा रहे हमने जो हिस्से मुकर्रर कर दिए हैं तुमने उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला नहीं करना, इसलिए इस हिकमत को हम जानते हैं। इसलिए आगे क्या फरमाया फ़रीज़तम मिनल्लाह, क्योंकि हमारी हिकमत कामिल है, अल्लाह ताला की हिकमत तामा है
اس حکمت کامل کے اعتبار سے اللہ نے اسے مقرر کیے، لہذا اللہ فرما رہے ہیں اب تم نے اسی کے مطابق تقسیم کرنا ہے، یہ کسی اور نے حصے مقرر نہیں کیے. فریضتم من اللہ، یہ حصے مقرر شدہ ہے کس کی طرف سے؟ من اللہ، اللہ کی طرف سے. یہ حصے مقرر کرنے والا اللہ ہے، کوئی انسان نہیں ہے. ان اللہ کان علیما حکیما، اور بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، حکمت والا ہے. اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، چونکہ وہ جانتا ہے کہ کس کو زیادہ دینا ہے، کس کو کم دینا ہے، اور اس کا کوئی کام بھی حکمت سے خالی نہیں ہے. فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، حکیم کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا. اور اللہ فرما رہے ہیں میں خود حکیم ہوں. ان اللہ کانا علیما حکیما، میں جاننے والا بھی ہوں کہ تم میں سے کون ڈنڈی مارے گا، بہن کا حق نہیں دے گا، بیٹی کا حق کم کرے گا، یہ میں جانتا ہوں. کون کس وارث کا حق کو کم کرنے والا ہے اور کون کسی کو زیادہ دے رہا ہے، یہ میں جانتا ہوں. اور کون ہماری شریعت کے مطابق، ہمارے قانون کے مطابق وراثت تقسیم کر رہا ہے، یہ بھی ہم جانتے ہیں. اور حکیمہ، اور فرمائے میں حکمت والا بھی ہوں، ہر چیز سے واقف بھی ہوں اور ہر چیز کی حکمت کو بھی جانتا ہوں. لہذا جو حصے ہم نے بیان کر دی ہیں اس کے اعتبار سے جو ہے تم نے وراثت تقسیم کرنی ہے. یہاں تک جو حصے بیان ہوئے ہیں یہ نسب کے اعتبار سے تھے، کہ نسب کے اعتبار سے وراثت کے حصے اللہ نے بیان کر دیے کہ اولاد کو کیا ملے گا اور ماں باپ کو کیا ملے گا. اب آگے جو اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں وہ اولاد، وہ نکاح کے اعتبار سے. میں نے بتایا تھا نا وراثت تین اسباب کی وجہ سے تقسیم ہوتی ہے. ایک سبب کیا تھا؟ نسب. تو یہاں تک نسب کے اعتبار سے بیان ہو. دوسرا سبب تھا نکاح. تو کل کے درس میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے کہ نکاح کے اعتبار سے بھی جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے حصے بیان کر دیے، کہ جب خاوند بیوی کا ایک رشتہ ازدواجی قائم ہو جاتا ہے، اب ان میں سے اگر کوئی ایک فوت ہو جاتا ہے تو ان میں وراثت کیسے تقسیم ہوگی. دیکھیے، ولی ابوی ہی، اور اس کے ماں باپ کے لیے، لکل واحد، ہر ایک کے لیے، منہما، ان دونوں میں سے، السدس، چھٹا حصہ ہوگا، مما، اس مال میں سے، ترکا، جو اس مرنے والے نے چھوڑا. کب چھٹا حصہ ملے گا؟ ان کان لہ ولد، اگر اس مرنے والے کی اولاد زندہ ہے. فإن لم یکن لہ ولد، پس اگر نہ ہو اس مرنے والے کی اولاد. وورثہ ابواہ، اور وارث بن جائیں اس کے ماں باپ. فلی امہ الثلث، پس اس کی ماں کے لیے ایک تہائی ہوگا. اب آگے یہ نہیں بتایا کہ باپ کو دو تہائی ملے گا، کیوں؟ اس لیے کہ پہلے اللہ قانون بتا چکے ہیں ہمیں کہ مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ ملے گا، مرد کا حصہ ڈبل ہوگا. اس لیے دوبارہ وہ بات نہیں کی کہ ماں کو تہائی ملے گا تو باپ کو دو تہائی ملے گا، وہ ذکر نہیں کیا، کہ تم خود سمجھ لو، پیچھے ہم نے اصول اور ضابطہ بتا دیا تمہیں. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَى، پس اگر اس مرنے والے کے بھائی ہوں. فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ، پس اس کی ماں کے لیے چھٹا حصہ ہے. مِن بَعْدِ وَصِيَّتِهِ يُوصِي بِهَا، بعد اس وصیت کی جو اس نے وصیت کی ہے اس مال کے بارے میں. او دین، یا اس کا قرضہ ادا کرنے کے بعد. آباؤکم و ابناؤکم، تمہارے ماں باپ. و ابناؤکم، اور تمہاری اولاد، تمہارے بیٹے. لا تدرون، تم نہیں جانتے. ایہم اقرب لکم نفعا، ان میں سے کون سا زیادہ قریب ہے تمہیں نفع پہنچانے کے اعتبار سے. فریضتم من اللہ، یہ حصے مقرر کیے ہوئے اللہ کی جانب سے. ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے اور حکمت والا.